वन प्लस ने अपने 9th एनिवर्सरी में एक बहुत ही यूनिक सा प्रोडक्ट टीज़ किया है जो कि उनके लाइनअप से कम्प्लीटली हटके है, जो कि है उनका फर्स्ट एवर मैकेनिकल कीबोर्ड। नाउ आज के इस वीडियो में इस टीज़ के बारे में ही जानने वाले हैं थोड़ा सा कि इस कीबोर्ड में आपको क्या मिल रहा है। तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को विदाउट एनी फर्दर डिले। लेट्स रोल द टेक। तो गाइस वीडियो को शुरू करें इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। ऐसे वीडियोस बनाने में काफ़ी एफर्ट लगते हैं और ऐसे एफर्ट को आप मोटिवेट कर सकते हो एक लाइक एंड शेयर करके। इसके अलावा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ना बात करते हैं इस वन प्लस के मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये मैकेनिकल कीबोर्ड आ रहा है कस्टम स्विचेस के साथ और साथ ही गस्केट्स भी इसके कस्टम हैं। ना इसमें आपको यूनिक टाइपिंग एक्सपीरियंस मिल जाएगा। और दोस्तों ये जो कीबोर्ड है ये टीज़ किया गया था December 17 में, आपका जो 9th एनिवर्सरी था वन प्लस का इसमें। और यहाँ पे जो कीबोर्ड है इसमें आपको इसके साथ साथ एक्चुअली एक्स रेंज ऑफ एसेसरीज भी आपको देखने को मिलेंगे जो कि प्रेफरल्स होंगे, पीसी एसेसरीज होंगे। और ऐसे में वन प्लस घुस रहा है पीसी सेगमेंट में। नाउ यहाँ पे अगर इस कीबोर्ड की बात करते हैं तो इनका क्लेम है कि ये ऑल डे कंफर्ट प्रोवाइड करेगा वाइल टाइपिंग और गेमिंग। और इसके अलावा ये प्रीमियम एल्युमिनियम पैकेज में देखने को आपको मिलेगा जो कि CNC प्रोसेस से बनेगा, मतलब काफ़ी ड्यूरेबल और कॉस्टली भी होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे कस्टम प्रोफाइल्स और स्विचेस देखने को मिलेंगे जो कि को डिज़ाइन किया गया है फैंस के साथ मिलके। और इसके अलावा ये जो कंपेटेबिलिटी की अगर बात करते हैं तो ये कीबोर्ड पूरा लिनक्स, विंडोज़ और मैक ओएस के साथ कंपेटेबल होगा। वायरलेस होगा कि नहीं अभी तक हमें पता नहीं है। हालांकि अगर हम कहते हैं इसका लुक जो है वो थोड़ा मैकबुक के कीबोर्ड के टाइप का ही है। यहाँ पे इसमें जो फर्मवेयर होगा वो ओपन सोर्स होगा। और ये जो कीबोर्ड है इसका कंसेप्ट निकल गया है और अब आप बहुत ही जल्द इस कीबोर्ड को देख पाओगे मार्केट में, जो कि फरवरी 2023 में आपको ये कीबोर्ड मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल दोस्तों अगर हम कहते हैं इनका प्लान ये है कि अगर आपको ये कीबोर्ड पसंद आता है, अगर सही प्लान के हिसाब से रहता है तो मार्च एंड अप्रैल 2023 के आसपास इसका मास प्रोडक्शन भी शुरू हो जाएगा और इसके बाद इसका डिलीवरी भी शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे क्या कहें अब इस कीबोर्ड के बारे में, देखते हैं प्राइस सेगमेंट क्या रहेगा। क्या ये नॉर्मल हमारे जैसे यूज़र्स को हिट कर पाएगा या ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा, तो देखने वाली बात रहेगी। और देखने के लिए आप ट्यून रहो इस चैनल पे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। एंड पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो इसी के साथ आज का ये छोटा सा वीडियो खत्म करूँगा। तो टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, स्टे हेल्दी, स्टे ब्लेस्ड, हैव अ ग्रेट डे अहेड। आई विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। बाय एंड सी या।